नमस्कार, आप देख रहे हैं 10 न्यूज और मैं हूं स्मृति। पड़ोसी देश नेपाल में मंगलवार को 4 भूकंप आए। इसके झटके दिल्ली एनसीआर सहित भारत के कई हिस्सों में महसूस किए गए। नेशनल सेंटर फॉर सिस्मोलॉजी के अनुसार नेपाल में सबसे पहले दोपहर 2:25 पर 4.6 तीव्रता का भूकंप आया। यह भूकंप 10 किलोमीटर की गहराई पर आया। इसके बाद नेपाल में दोपहर 2:51 पर 5 किलोमीटर की गहराई पर 6.2 तीव्रता का भूकंप आया। इसके झटके उत्तराखंड और दिल्ली एनसीआर सहित उत्तर भारत में भी महसूस किए गए। इसके बाद नेपाल में दोपहर 3:06 पर और 3:19 पर भूकंप के 2 और झटके दर्ज किए गए। भूकंप के बाद सोशल मीडिया पर लोग कई वीडियो शेयर कर रहे हैं, जिसमें देखा जा सकता है कि कई इमारतों में दरारें पड़ने के साथ क्षतिग्रस्त हो गई हैं। तस्वीरों में आप साफ साफ देख सकते हैं कि नेपाल की क्या स्थिति बनी हुई है, कितनी क्षति हुई है। भूकंप के झटके राजधानी काठमांडू के साथ साथ इसके पड़ोसी जिले डोटी, अछाम, बाजुरा और सुदूर पश्चिम प्रांत के अन्य इलाकों में भी महसूस किए गए हैं। अन्य खबरों के लिए बने रहिए 10 न्यूज के साथ। मुझे दीजिए इजाजत। धन्यवाद।